नज़ला व ज़ुकाम अहम अलामात और फौरी एहतियातें। अलामात सिम्टम्स: नाक बंद होना या पानी, गले में खराश, छींके आना, हल्का बुखार। मौसम की तब्दीली, ठंडा पानी, आइसक्रीम, वायरस इन्फेक्शन। कमज़ोर मुदाफ़ती निज़ाम, नीम गर्म पानी पी, शहद अदरक ले आराम करें, ठंडी चीज़ों से परहेज़। होम्योपैथिक मददगार अद्वियात, एकोनाइट अचानक शुरू होने वाला नज़ला, बेलाडोना बुखार और गले की सोजिश, आर्सेनिकम एल्बम पानी जैसा नज़ला, कमज़ोरी, यूपेटोरियम जिस्म दर्द, बुखार के साथ ज़ुकाम।